ਜਦੋਂ ਬੀਜੇਪੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਕੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੋਰ ਡਾਕੂ ਚੁਣੇ ਤੇ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਚੁਣਿਆ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਤੋਂ ਕਹਿੰਦਾ ਸੀ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਖੋਖਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਨਾਲ ਵਹਿਦਿਆਂ ਨਾਲ 500 ਢਕੋਸਲੇ ਮੈਨੀਫੈਸਟੋ ਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਉਥਾਨ ਹੋਣਾ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਉਥਾਨ ਨੀਤੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਹੋਏਗਾ ਉਦੋਂ ਦੇ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੋਂ 3 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ ਕਿਹਾ ਸੀਗਾ 1000 ਰੁਪਏ ਟਰਾਲੀ ਕਰ ਜੇ ਉਹਨੂੰ ਇਹ ਦਿਖਦਾ ਸੀ ਵੀ ਚੋਰੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਉੱਚਤ ਨੂੰ ਜਾਣ ਕੇ ਉਹਦੇ ਤੇ ਅਮਲ ਨਾ ਕਰਨਾ ਇਹ ਫੁਸਦਲੀ ਹੈ ਕਾਇਰਤਾ ਦਾ ਵਾਸਕ ਕਾਇਰ ਸੀ ਉਹ ਕਾਇਰ ਬੀਜੇਪੀ ਕਹਿੰਦੀ ਤੈਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ ਜੇ ਹੱਥ ਲਾ ਲਿਆ ਸੀ ਮਿੱਟੀ ਦੀ ਕਿਸਾਨ ਕਹਿੰਦੇ ਤੈਨੂੰ ਹੱਥ ਨਹੀਂ ਲਾਉਣਾ ਜੇ ਹੱਥ ਲਾ ਲਿਆ ਸੀ ਮਿੱਟੀ ਇਹ ਹੈ ਕੀ ਅਗਲੇ ਪਾਰਸ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਣਗੇ ਜਾਂ ਚੱਲੇ ਕਾਰਤੂਸ ਨੂੰ ਉਹ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਤਾਂ ਕਾਉਂਸਲਰ ਨਹੀਂ ਖੜਿਆ ਤੇਰੀ ਘਰ ਵਾਲੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਪੁੱਛ ਪਾਰਟੀ ਛੱਡਣਗੇ ਉਹ ਸਾਡੇ ਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਪਾਰਟੀ ਛੱਡਣਗੇ ਪੁੱਛ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਤੈਅ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕੁਰਸੀਆਂ ਨੂੰ ਚਿੰਬੜੇ ਰਹੇ ਕਦੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਟ ਕਿੱਲਿਆਂ ਵਾਂਗ ਰੰਗ ਬਦਲਦੇ ਰਹੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਖੜਨਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਖੜੋਤੇ ਸੀ ਇੱਕ ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੇ ਤੇਲੰਗਾਨਾ 47 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਕਮਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਫਿਰ ਪਿਛਲੀ ਅਕਾਲੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਇੱਕ ਸਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ 40 ਕਰੋੜ ਕਿਵੇਂ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਏ 1300 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਰਿਆ ਤੇ ਉਹ ਜਮ੍ਹਾਂ ਕਰਾਉਂਦੇ ਆ ਇੱਕ ਸਾਲ 'ਚ 40 ਕਰੋੜ ਤੇ ਤੇਲੰਗਾਨਾ ਇੱਕ ਦਰਿਆ ਗੋਮਤੀ 300 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦਰਿਆ ਅੱਜ ਉਹ 35,000 ਕਰੋੜ ਤੇ ਬੈਠੇ ਆ ਤੇ ਪੰਜਾਬ 3,000-4,000 ਕਰੋੜ ਤੇ 500 ਕਰੋੜ ਦੀ ਲੜਾਈ ਲੜਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਓ ਦਾ ਰਾਜ ਸੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ 2 ਬੱਸਾਂ ਤੋਂ 2,000 ਬੱਸਾਂ ਕਰਤੀਆਂ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਇਹਦਾ ਪਿਓ ਜਿਤਾਊ ਇਹਦਾ ਪਿਓ ਜਿਤਾਊ ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਐਤਕੀ ਇੱਕ ਚੰਗਾ ਰੋਡ ਮੈਪ ਨਾ ਆਇਆ ਤੇ ਸਿੱਧੂ ਨਵਜੋਤ ਸਿੰਘ ਸਿੱਧੂ ਰਾਹੁਲ ਜੀ ਪ੍ਰਿਯੰਕਾ ਜੀ ਨਾਲ ਖੜਾ ਹੈ ਹਮੇਸ਼ਾ ਖੜਾ ਰਹੇਗਾ ਲੇਕਿਨ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨਾਲ ਧਰੋ ਨਹੀਂ ਕਰੇਗਾ ਆਈ ਵਿਲ ਨਾਟ ਬਿਟਰੇ ਦ ਪੀਪਲ ਆਫ ਪੰਜਾਬ ਟੇਕ ਇਟ ਫਰੋਮ ਮੀ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਉਸ ਪਰਮੇਸ਼ਵਰ ਦੀ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਕੰਮ ਮਾੜੀ ਵਿਰਤੀ ਵਾਲੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਰੋਕ ਦਿੱਤੇ ਸੀ ਉਹ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਹੈ ਇੱਥੇ ਪ੍ਰਥਾ ਇਹ ਹੈ ਬਈ ਜੇ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਨਿੱਜੀ ਕਿੜ ਕੱਢਣੀ ਹੋਏ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਰੋਕ ਦਿਓ 5 ਪੋਲੋ ਦਾ ਪ੍ਰਮਾਣ ਨੇ ਹੋਰ ਬਹੁਤ ਚੀਜ਼ਾਂ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਪ੍ਰਮਾਣ ਨੇ ਬਈ ਆਪਦੀ ਲਕੀਰ ਲੰਮੀ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਦੂਜੇ ਦੀ ਮਿਟਾ ਦੇਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਇਹਦੇ ਖਿਲਾਫ ਰਿਹਾ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਜਿਹੜਾ ਦਿਲਾਂ ਦਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹਨੂੰ 5-6 ਵਾਰ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਜਿਤਾਇਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਉਹ ਸ਼ਿਕਸਤ ਦਿੰਦਾ ਸ਼ਿਕਸਤ ਤੇ ਧੂੜ 'ਚ ਰੋਲੇ ਫਿਰਦੇ ਆ ਨਾ ਉਹ ਘਰ ਵਾਲੀ ਵੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਖੜੀ ਉਹ ਵੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਖੜੀ ਸਮਝਿਆ ਨਹੀਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕੰਮ ਰੋਕੇ ਸੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਇਸ਼ਾਰਿਆਂ 'ਤੇ ਰੋਕੇ ਸੀ ਅੱਜ ਇਹ ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਦੁਆ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਅਸਲ ਤਾਂਘ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ਪੂਰੀਆਂ ਕਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਦਮਨ ਨੇ ਅੱਜ 2.5 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਏ ਦਾ ਰਾਮਤਲਾਈ ਮੰਦਿਰ ਦਾ ਕੰਮ ਦੁਬਾਰਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਾਇਆ ਪੂਰਾ ਮੁਕੰਮਲ ਕਰਾ ਕੇ ਦੇਵਾਂਗੇ ਦੋ ਤਿੰਨਾਂ ਦੀ 101% ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਤੈਅ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ ਔਰ ਮੈਂ ਹੁਣ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਉਹ ਦਿਓ ਮੈਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਿਆ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਬੇਟਾ ਅੱਜ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਤੈਅ ਕਰਨਾ ਪਊਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਖੜੇ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਕੁਰਸੀਆਂ ਨੂੰ ਚਿੰਬੜੇ ਰਹੇ ਕਦੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਕਦੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਕੋਟ ਕਿੱਲਿਆਂ ਵਾਂਗ ਰੰਗ ਬਦਲਦੇ ਰਹੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਖੜਨਗੇ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਨਾਲ ਖੜੋਤੇ ਸੀ ਇਸ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਪਹਿਲੇ 3 ਸਾਲ ਜੇ ਕੋਈ ਬੋਲਿਆ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸੇ ਪਹਿਲੀ ਕੈਬਨਿਟ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਿਹਨੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਨਵਜੋਤ ਸਿੱਧੂ ਲੜਦਾ ਸੀ ਅੱਜ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਗੱਲਾਂ 'ਤੇ ਹੀ ਲੜ ਰਿਹਾ ਨਾ ਕੁਰਸੀ ਉਦੋਂ ਦੇਖੀ ਅਤੇ ਨਾ ਕੁਰਸੀ ਅੱਜ ਦੇਖੀ ਹੈ ਜਦੋਂ ਬੀਜੇਪੀ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਰਾਜ ਸਭਾ ਦੇ ਕੇ ਵੀ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਚੋਰ ਡਾਕੂ ਚੁਣੇ ਅਤੇ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਚੁਣਿਆ ਫਿਰ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕੁਰਕਸ਼ੇਤਰੋਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜ ਲੈ ਮੰਤਰੀ ਬਣਾਵਾਂਗੇ INB ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸੱਤਾ ਚੁਣੀ ਅਤੇ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਚੁਣਿਆ ਫਿਰ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਪੰਜਾਬ ਤੋਂ ਦੂਰ ਰਹਿ ਸਿੱਧੂ ਨੇ ਪੰਜਾਬ ਚੁਣਿਆ
पहले दिन तो कहिंदा सी वी पंजाब खोखलियां गल्लां नाल वैदियां नाल 500 ढकौंसले मैनीफेस्टो दे उहदे नाल नहीं पंजाब दा उत्थान होना। पंजाब दा उत्थान नीतियां दे नाल होएगा। पंजाब दा उत्थान खजाने दी चोरी रोकण नाल होएगा। पहले दिन तो मैं लड़दा रहा कि खजाने दी चोरी रेते चो हुंदी है। जदों उदों दे मुख्यमंत्री नूं अज तो 3 साल पहला कहा सीगा 1000 रुपये ट्राली कर, कहा सी कि नहीं कहा सी? कौन भुलिया दसो? तुसी भुल गए? कीती उहने ते किथे है? ते जे उह कहिंदा वी इन्ने बंदे आ करदे सी ते चोरी करदे सी ते उह सुत्ता पिया सी, जे उहनूं इह दिखदा सी वी चोरी हो रही है उचित नूं जाण के उहदे ते अमल ना करना, इह बुजदली है, कायरता दा आभास है। कायर सी उह, कायर, दुनिया दा सब तों वड्डा बुजदल। ते सिद्धू उदों वी कहिंदा सी 1000 रुपये ट्राली दिओ जे तेलंगाना एक हफ्ते दे विच जे तेलंगाना 47 करोड़ रुपया कमा रहा है ते फिर पिछली अकाली सरकार ने 1 साल दे विच 40 करोड़ किवें जमा कराए? 10 साल 4 दरियावां तो 1300 किलोमीटर दरिया, 1300 किलोमीटर दरिया ते वह जमा करवाउंदे आ 1 साल च 40 करोड़ ते तेलंगाना एक दरिया गोमती 300 किलोमीटर दरिया, ओ एक हफ्ते च 47 करोड़, कोई तुलना है? पंजाब दे रिसोर्सिस दी लुट अज पंजाब दी बदहाली दा कारण है। केवल किने कानून बनाया ते ओह कानून किने रोकिया? पहली कैबिनेट च शराब दी पॉलिसी दे बारे किने वाह चक्की? कौन लड़दा सी ते कौन पौंती चढ़े दी कुछड़ च वड़िया रहिंदा सी? पता करो, हैं, पुछो उहनां नूं। इह चोर कट्ठे होए आ ते गल्लां करदे साधां वालियां, इहनां नूं पुछो कि क्यों नहीं कीता 35,000 करोड़ रुपया वैट ला के 50,000 बंदियां नूं नौकरी दे के। तमिलनाडु 2003 दे विच, ध्यान नाल सुनना, मैं वड्डियां गल्लां कर रहा, 2003 दे विच पंजाब 3,000 करोड़ रुपया कमाउंदा सी, तमिलनाडु 2,500 कमाउंदा सी, 2,500 करोड़। मैं शराब दे हक च नहीं, पर जे विकनी है ते पैसा स्टेट दे खजाने च क्यों ना आवे, दुगना तिगना हो के लोकां दी डिवेलपमेंट च क्यों ना लगे भाई? जदों ओह 3,000 करोड़ रुपया कमाउंदे सी, इह समां सी 2002 दा, इह समां सी 2002 दा, ते अज ओह 35,000 करोड़ ते बैठे आ ते पंजाब 3,000-4,000 करोड़ ते 500 करोड़ दी लड़ाई लड़दा। वह हर साल 3,000 करोड़ वधा दिंदे, क्यों भाई? सुरखाब दे पर लगे उन्होंने, नीयत साफ है उन्होंने। क्या राजा वड़िंग आया हूँ मेरा छोटा भाई, ये किवें वध गए 50 करोड़ रुपये एक दिन दे, 50 लाख रुपये, ये 50 करोड़ भी जाऊ? क्यों भाई? थोड़े प्यो का राज सी, इस करके तुसी 2 बसा तो 2,000 बसा करतियां ते असी की कीता? कौन लड़िया उदों पहले 3-4 सालों च कौन लड़िया इन्हां नीतियां खातर? याद करो ना। ते रिजल्ट इत्थे 5 पलां का उद्घाटन कौन करना आया सी? ते बटन जिहा दब के शाम नूं कहता रोक दिओ, ये थोड़ी नीतियां ने, ये थोड़ी मंशा है। अमृतसर के लोगों की जितों ही अज आ मुंडा खड़ोता है, 4 दिनों के विच चोरियां मोरियां बंद करके ला, थोनू मैं जनवरी तक पुल चलते दिखाऊं एक दो, देखियो गल सीधी जी है, गल पूर्बी हल्के की नहीं, सिद्धू पंजाब की लड़ाई लड़ता रहा। तो पंजाब की लड़ाई के विच अमृतसर गुरु की नगरी साडा ताज है, आदि अनंत, जिथे दुर्गियाना मंदिर है, जिथे राम तीर्थ है, जिथे दरबार साहब है, जी तो सीध लैने असी, जिन्हें सारी आने वाली जनरेशन खड़ा करना। तुसी ओ ना लोगों के काम रोक दोगे? सिद्धू ने शिकायत नहीं की, शिकस्त दी, शिकस्त ते अज बोले तो दूजी गल मैं बोल रहा, सुन लो पंजाब नू
आखिरी दो महीनों च कुछ जरूरी चीजा चाहिए ने। रेते की चोरी उदन रुकनी है और बड़ी गल कह रहे हैं, फिर सुन लो चुप हो जाओ। रेते की चोरी उदों रुकनी है जदों रेते का रेट फिक्स होना। विकदी है शराब बिना रेट दे, दस विकदी है कि करो फिक्स रेते का। ओए चुप, रेते का रेट फिक्स करो, 1000 करो, 1200 करो, 900 करो, 1300 करो। तो सप्लाई 170 साल की है, तुसी सप्लाई रोक के रेता 5-5 हज़ार बादलों के वेले 10-10, 15-15 हज़ार रेता बेचते हो। गरीब आदमी कितने जाऊ है, है? तो जे दिखता है तो जिमें तिनका हवा का रुख दसद, तो आ 4 सीटा ठुकिया हिमाचल प्रदेश, रुख पता नहीं लगता। 40 रुपये का पेट्रोल नहीं, जब पता कर लो दुबई होना कितने है, 30 या 35 रुपये का। क्यों भर रहा पंजाबी 110 रुपये 120 रुपये भाई? क्योंकि वसूली इनडायरेक्ट टैक्सिस की तुहाडे तो हो रही है। इस करके नवे मुख्यमंत्री साहब नाल डिस्कशन हुई है और कहा गया कि जल्द नीतियां बन गया। नीतियां 2 महीने वास्ते नहीं होंदियां, नीतियां अगली पीढ़ी वास्ते होंदियां ने। नीतियां 5-5 साल के रोड मैप लई होंदियां ने, रोड मैप देंगे तो सिद्धू पंजाब नाल रोड मैप दे राही खड़ू। 500 वायदे नहीं। बाबे नानक दा 13-13-13-13 पॉइंट मेरा मेरा तोलन वाले नहीं। क्यों नहीं बनी हेल्थ पंजाब च, क्यों नहीं बनी एजुकेशन? क्योंकि वो ऑफ शूट है, वह जड़ तो निकले होया फल है। तो जो जड़ी सिखाई जाने स्टेट नूं ही लुटी जाने, तो स्टेट को खजाना खाली करी जाने, आपदियां जेबां च पाई जाने। तो फिर भाई लोकां दे अखां च घट्टा पाउणा बंद करो ये घट्टा पाउणा। हवाई छुर्रे काका, कुछ तो लोग कहेंगे, लोगों का काम है कहना। मैं चले कारतूसा की गल नहीं करनी, मैं जड़े अगे गल मैं कहना मेरे राज माफिया सी ते कमाऊ पुत की दे सी, कमाऊ पुत की दे सी। पिछली बार पार्टी बनाई किन्नियां वोटां पईयां सी किन्निया जिते असी, है ये फ्रॉड आदमी। अच्छा प्यो जिताऊ, प्यो जिताऊ पंजाब नू। गल नू सुनो, दूजी गल मैं तुहानू दसना चाहना, ये चर्चा का कोई विशा नहीं है। चर्चा का विशा पंजाब है, सिद्धू पंजाब ना खड़ा है, समझ नहीं। दूजी गल बीजेपी कहती तेन हाथ नहीं लाना जे हाथ ला लिया मिट्टी, किसान कहते तेन हाथ नहीं लाने जे हाथ ला लिया मिट्टी। यह है कि अगले पारस न हथ लागे या चले कारतूस न। दूजी गल तो तू तो कहता सी बूहे बंद, तो कि हो फिर किनू मारिया भुआ के नक् मिट्टी किनू कि घसाया, कौन बेथखल होया? तो हूँ तू रोंडू बच्चा बन गया, रोंडू बच्चा। क्यों जो उम्र वधी जाती है बंदे की, त्यों त्यों जवाक बन जाता, तो रोंडू जवाक। अच्छा दूजी गल जदों तू बिल्ला छप्पड़ चो जिदा नहा के निकलिया हुंदा काका, जदों तू बिल्ला छप्पड़ चो नहा के निकलिया हुंदा जिदा 800 वोटां लैके मैडम कोल गया सी, ते तेनू प्रधान किने बनाया सी ओए, हैं? यू आर डाइंग डक इन अ थंडरस्टॉर्म, अ लॉस्ट कॉज। कख नहीं पल्ले, कख नहीं। वो तेरे नाल तां काउंसलर नहीं खड़िया, तेरी घरवाली नहीं है, पुछ पार्टी छड्डन गए हो? मैडम प्रनीत कौर पार्टी छड्डन गए, पुछ। अगली गल सवाल का जवाब नहीं देना, क्यों बई? तू निकल तो सही बार निकलिया 5 साल,
निकले पंज सार लोग इनू कहिंदे आ दुनिया च सब तो वध नफरत अगर पंजाब दे लोकां दी है ते दो लोकां लई है, एक गप्पां दा सरताज बादशाह। मैं गल कहना चाहुंदा मित्रों कि आपां संजीदगी वाले सवालां दी गल करिए, संजीदगी वाले सवालों की गल करिए। मैं बोल चुके हो मैं शहर के दो मुद्दे ने, एक मिनट, शहर के दो मुद्दे ने वड्डे, दो मुद्दे ये जड़े रौली पाते सी भाई जी असी करांगे आ 200 यूनिट, एक मिनट काका, 200 यूनिट फलाना टमकाना ये वो। उन्होंने पूछो कि 9000 करोड़ 8000 करोड़ सबसिडी कौन दिंदा है? पंजाब दिंदा जी, तुसी दिंदे हो किसानां नूं, तुसी कि नहीं दिंदे हो? इन्हां नूं पुछो, इंडस्ट्री वालिआं नूं और जिहड़ा इंडस्ट्रियल सैक्टर है उन्हां नूं तुसी बिजली ड्यूटी दिंदे हो कि नहीं दिंदे? ते साडे वाले 1 लाख बंदे नौकरी दिंदे, तुसी रिलायंस तो दूजे तो कम कराउंदे हो हैं? क्यों क्यों बिल्कुल आउणगे, बिल्कुल आउणगे। बनाओ शराब नीति, बनाओ सैंड की गल करो, रेट फिक्स करो। कहते जी सुनो, कुछ बंदे कहते कि जी रेता फ्री कर दो, वो फ्री चक्कर वाले वास्ते है या जो खरीदूगा वो वास्ते है? दूजी गल 2014 च अकाली सरकार ने कहा भी जड़े ट्रक का वेट नहीं, रेट नहीं, तो डेट नहीं, इंपाउंड करांगे। कितने है दसो कि ट्रक इंपाउंड हो? कोई 25,000 दे रेते पिछे 1 करोड़ का ट्रक इंपाउंड करा लू, किन्ने ट्रक इंपाउंड किए दस? नीयत इतों पता लगू भी रेता झूठा नहीं विकता। जिन्होंने पहाड़ मुकाए कोई ट्रक इंपाउंड किया? There is nothing called the sand mining mafia, it is the transport mafia। कोई रेता अपनी बुकल च नहीं चक्के ले जाता, कोई रेता बुकल च चक्के ले जाता, रेता टिप्परां च जाता, रेता ट्रकां च जाता, रेता दसो किन्ने ट्रक इंपाउंड किए? फिर जड़े ट्रक बाहरों आते हैं, जड़े ट्रक बाहरों आते हैं वो इत्थे उन्हां तों 5000 रुपया गुंडा टैक्स लेंदे, वो स्टेट कोल क्यों नहीं आता भाई? बाकी स्टेट तो उन्हें GST के रूप च आप लेंदे, तो रुपया 300 करोड़ साल का क्यों भाई? गल मैं कर रहा कि कई मुद्दे करके सरकार बदलिया, एक फेल्ड मुख्यमंत्री बदलिया, ठीक है कि नहीं? तो वह मुद्दे मसले सुलझने चाहिए। मैं दो मुद्दे कहे थे, बिजली और पेट्रोल डीजल। कल हरीश चौधरी जी इन्ने सियाने हैं, जिनी तारीफ की जाए घट। डिस्कशन हुई बाबे केदारनाथ दे, सब कुछ हर समस्या का हल होता, समस्या का समाधान होया। तो ये कहा गया कि महीने दो वास्ते नहीं, स्टेट की इनकम वधा के पेट्रोल डीजल के उत्ते जिहड़ा वैट सब तो वध है पंजाब च, ये सब तो घट होना चाहिए, सब तो घट। और ये नहीं भी पंजाब कोई शॉर्टकट लवेगा, शॉर्टकट नहीं है। 30 साल बर्बादी की, दोवां ने ही राज किया, सेंट्रलाइज करके पावर गुलाम बनाते डिपार्टमेंट, IAS अफसर का कोई कसूर नहीं, उन्होंने फड़ के जलील कराए मंत्री, जलील कराए MLA, अकालिया के पुलिस नाल राज किया। ये मैं नहीं कहता, ये MLA कहते। और हुण अखीर च मैं कह रहा कि सारिआं दा सांझा मता, मैं प्रपोजल दित्ती सी कल भी MLA आपदियां कॉन्स्टिट्यूएंसियां च रहन। हरीश चौधरी जी ने, CM चन्नी, सारिआं ने इस्तकबाल किया, उत्थे 107 तो ज़्यादा MLA सी, 117 बुलाए सी, कई नहीं आ सके, ठीक है जी। तो उत्थे डिसाइड होया कि चन्नी साहब दे ऑफिस दे नाल 5-7 पोलिटिकल बंदे अटैच किए जाएंगे, चाहे वह पार्टी ऑफिस बैठन, चाहे उन्होंने घर बैठन। MLA फोन करेगा और लोगों के काम कराएगा, उतों भज के जाके उत्थे नहीं जाएगा, लोगों के काम कराएगा। हर चीज़,
हर चीज़ की प्रायोरिटी समझनी चाहिए है। किसानी मुद्दा साड़ी सब तो वड्डी प्रायोरिटी है। होर जिहड़े मुद्दे असी कहे सी उन्हां नूं प्रायोरिटी वाइज हल करांगे ते ताही लोकां कोल जाण जोगे होवांगे। मैं इक्को तुहानूं विश्वास दिवाउणा कि तुसीं तय करो कुर्सी नाल कौन सी ते पंजाब नाल कौन सी। पंजाब दे लोग तय करन इस गल नूं, तय करन वी कुर्सी नाल कौन सी, संघर्ष कौन करदा रिहा ते कौन इहो जे बंदे आ जिहड़े सिर्फ कुर्सियां नाल ही चिंबड़े रहे ते मुद्दिआं नूं हल कराउण दी गल नहीं कीती। मैं नवजोत सिंह सिद्धू इक्को ही मंग कीती है कि मैनूं नैतिकता दी ताकत चाहीदी है स्टेज ते खड़न। जे ओह नैतिकता दी ताकत होएगी ते सिद्धू पंजाब दे लोकां नूं इक रोड मैप दे के वचनबद्ध होएगा। जे ना हो सकिया वचनबद्ध और जे ऐतकी एक चंगा रोड मैप ना आया ते सिद्धू नवजोत सिंह सिद्धू राहुल जी प्रियंका जी नाल खड़ा है, हमेशा खड़ा रहेगा। लेकिन पंजाब दे लोकां नाल त्रो नहीं करेगा। आई विल नॉट बिट्रे द पीपल ऑफ पंजाब, टेक इट फ्रॉम मी। ऐतकी ये नहीं होना भी झूठ बोल के लारे लप्पे ला के दो महीने का शॉर्टकट नप के फिर वेखते रहो। दिस इज आवर लास्ट चांस। आवर रिसोर्सिज हैव कम इन टू द स्टेट एक्सचैकर। स्टेट का खजाना भरेगा और वह दुगना तिगना होकर लोगों के कोल डिवेलपमेंट के रूप के वापस जाएगा। किसी सड़क के रूप के किसी स्कूल के रूप के 25-30 साल की इनवैसटमेंट लगती है हेल्थ च, ता हेल्थ खड़ी होंगी है। कोई 6% कोई 8%। देखो मैं असंभव शब्द बेवकूफा के शब्दकोश होंगे। जे सच्ची नीयत होवे, चंगी नीति होवे और पोलिटिकल विल होवे ते मित्र प्यारे हर चीज़ संभव है। सिद्धू उदों भी इत्थे खड़ा सी ते आपदे स्टैंड ते अज भी उत्थे खड़ा है, ना हिलिया ना डुलिया। ते कई लोग, कोई टकराव है ही नहीं, कोई निजी BSF, मैं उहदे ते बड़ा बड़ा क्लीयर हाँ और मैं वह क्लीयरली तुहानूं दस चुके हाँ। समझा नहीं, इट्स अ स्टेट विद इन अनदर स्टेट। दस तो रहा जे सारी रात रामायण पढ़ के तेनों यही नहीं समझ आया, गल समझ। CM साहब होया चढ़ जाए की करे होर, बिजली करती, रेत के रेट फिक्स करांगे, सारा कुछ करांगे। जिन्ना एक महीना हो सकता सी कर रहे हैं प्रयास। वेखो इस मुद्दे दे उत्ते मैं वक्त आने ते बोलांगा, बिल्कुल बोलांगा। मैं उना जे जड़ा सिद्धू दी वचनबद्धता नूं नहीं समझदा, उहदे बारे मैं की कहां, उहदी बुद्धि बारे मैं की कहां। धन्यवाद।